साइंस फैक्ट ऑफ द डे। कभी आपको गलत टाइम पे हिक्कप्स आए हैं? जब हम बहुत फास्ट खाते हैं, सोडा पीते हैं या ज्यादा एक्साइट हो जाते हैं, तब हमारा डायाफ्राम, जो लंग्स के नीचे होता है, सडनली कॉन्ट्रैक्ट करता है। इस कॉन्ट्रैक्शन के वजह से हमारी वोकल कॉर्ड्स बैंड हो जाती है और इसी वजह से HIC की आवाज आती है। हिक्कप्स रोकने के लिए ब्रेथ होल्ड करो या पानी धीरे धीरे पियो। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें फॉर मोर